अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो व्यूवर्स, आज के व्लॉग में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी दावत व्लॉग। छोटी सी दावत की थी मैंने अपनी नान और उसके हस्बैंड के लिए। तो ये सुबह सुबह उन्हें नाश्ता दिया। सबसे पहले चने थे, साथ में दो फ्राई अंडे की और साथ में थे चाय और केक। तो बस यही था नाश्ता उनका। और उसके बाद फिर मैं दावत की शुरू होगी कस्टर्ड बनाने के लिए। तो ये मैंने बनाया था कस्टर्ड, क्योंकि मेरी नंद को कस्टर्ड पसंद है। तो मैंने कहा चलें मीठे में ना मैं कस्टर्ड ही बना लेती हूँ, क्योंकि जो चीज़ आपके मेहमान को पसंद हो ना, तो आपको चाहिए कि आप वही बनाएं। तो इसलिए फिर मैंने ना कस्टर्ड बनाया। और ये केक जो थे ये भी मैंने घर में बनाए हुए थे। तो ये एक दिन पहले मैंने बनाए थे। तो मैंने कहा चले कस्टर्ड में फिर मुझे ना बाहर से मंगवा के डालने नहीं पड़ेंगे। तो यही मैं डाले और केक ऊपर डाले और ऊपर ये बादाम डाल के और बुरादा डाल के ना, तो बस फिर मैंने इसे ठंडा होने के लिए ना फ्रिज में रख दिया। तकरीबन कोई अभी तक तो 8 बजे थे, तो काफ़ी टाइम था इसमें। जब तक खाना बनना था तब तक तो ये बहुत ही ना अच्छे से ठंडा हो जाना था। तो बस इसे फिर मैंने अच्छी तरह से गैस गार्निशिंग करके तो इसे मैंने रख दिया फ्रिज में। और उसके बाद फिर मैं जो थे ना बाकी काम वो कर लिए। नाश्ते के बर्तन वगैरह तो वॉश किए, और बर्तन वगैरह वॉश करने के बाद फिर मैंने जो थे सफाइयाँ वगैरह की, और उसके बाद फिर मैं किचन में आ गई। तो यहाँ पे आज मैं बना रही हूँ चपली कबाब। आप लोगों के साथ चपली कबाब की ना जो रेसिपी है वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पे ना हल्दी, नमक, लाल मिर्चें और साथ में खुश्क धनिया पाउडर, हरी सब्ज़ मिर्चें और साथ में अदरक लहसुन का पेस्ट ये मैंने डाला। और साथ में ना मैंने 2 बड़े साइज़ के प्याज लिए। तो ये इसमें डाल के ना, तो इनका पानी जो है ना मैंने निकाल लिया था। तो इसमें ना से पानी निकाल के तो ये प्याज आपने इसमें डाल देना और इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना। तो मिक्स करने के बाद फिर मैंने इसमें ना एक अंडा डाला, और अंडा डाल के ना इसे अच्छी तरह से मिक्स किया। मिक्स करने के बाद इसे ना रखेंगे फ्रिज में थोड़ी देर के लिए, क्योंकि ये ना अभी थोड़ा सा मतलब पतला है मटेरियल। तो ये थोड़ी देर फ्रिज में रखेंगे ना तो ये ठीक हो जाएगा, फिर इसके कबाब ना टूटेंगे नहीं। तो बस ये मिक्स करके अच्छी तरह से मैंने मिक्स करके इसे फ्रिज में रख दिया। और उसके बाद फिर मैंने जो थे चावल बना लिए। चावल बनाने के बाद फिर मैंने ये जो चपली कबाब थे वो फ्राई किए, तवे पे फ्राई किए, क्योंकि ना ये तवे पे बहुत अच्छे फ्राई होते हैं। तो बस इनकी छोटी छोटी टिक्कियाँ सी बना के ना तो इन्हें मैंने फ्राई कर लिया। और साथ में जो थे हमारे चावल वो भी रेडी हो गए थे, और साथ में ये जो चपली कबाब थे ये भी मैंने फ्राई कर लिए। शामी मैंने इसलिए नहीं बनाई थी क्योंकि वो तो अक्सर ही मैं बनाती रहती हूँ, लेकिन मैंने कहा कि चले ना इन्हें अब चपली कबाब खिलाती हूँ। तो बस ये फिर सारे बना लिए, और उसके कबाब अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। तो ये देखिए ये बस खाना जो था रेडी हो गया था। साथ में मैंने रायता सलाद बना लिया था, और साथ में बोतल मंगवा रही थी। तो बस जी यही थी छोटी सी दावत। तो उसके बाद फिर वो ना लाई थी आम कच्चे, तो इसका डालना था अचार। अम्मी ने कहा था, मेरी सास अम्मी ने, कि ना तुम्हें डाल के ना हमारी तरफ भिजवा देना। तो ये कटिंग करवा के हस्बैंड लाया, और उसके बाद फिर मैंने इन्हें मसाला लगा के रखा। तो ये ना नमक, मिर्चें, लाल मिर्चें और हल्दी इसमें डाल के ना तो इसे अच्छी तरह से मैंने मिक्स किया। तो ये थोड़ा सा मुझे कम लग रहा था नमक। जितना आप ज़्यादा इस मसाले में डालेंगे ना तो आपका अचार उतना ही ठीक रहने का ना चांस होते हैं, क्योंकि अचार नमक के साथ ही ठीक रहता है, ख़राब नहीं होता। पहले भी मैंने डाला था तो ये दिन को भी मेरे हाथों में मिर्चें लगी थी, इसलिए मैंने फिर कहा कि ऐसे ही अब मिक्स करूँगी। तो इन्हें मिक्स करके बस हम रख देंगे, ये पानी छोड़ेंगे। और फिर मैं आप लोगों के साथ व्लॉग में आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि ये आगे इसका क्या प्रोसीजर है। तो बस जी यही था आज का व्लॉग। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर किया करें, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि मेरा हर आने वाला व्लॉग सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो बस इसे अच्छी तरह से मिक्स करके मैंने ढाँप के रख दिया। तो बस जी यही था आज का छोटा सा व्लॉग। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।